कट कट कट, वन मोर वन मोर वन मोर। ये पत्ती घुमाओ थोड़ा, एक मिनट सर वहीं रहिएगा। ये थोड़ा आगे रहना। नहीं आ रहा सर। ओ सोनू, पता नहीं चल रहा, रिसीवर थोड़ा आगे लो ना, ऊपर ट्रैक में कैसे घुमाई। पता नहीं चल रहा। और उधर एंटीना घुमा दो ना, रेडी एंटीना उधर घुमा दो ना। है ये कैसा सफर? कोई समझा नहीं, कोई जाना रोल। सर प्लेटफॉर्म के छत पे हाँ ठीक है ना, प्लेटफॉर्म की छत हो गई, प्लेटफॉर्म हो गया, कोई बात नहीं। रोलिंग। रोलिंग एक्शन। मतलब आपका अंदाजा सही था जी। बाबूजी ने इन दोनों को भी निकाल दिया। इससे तो समझ को अचानक से क्या होगा। कल रात को राजधानी को वहाँ से रवाना कर दिया, आज हावड़ा को नई दिल्ली दिखा के चिड़ियाघर प्लेटफॉर्म से निकाल दिया। मुझे तो घंटे की बहुत फिक्र हो रही है। इस वक्त उसे हम सबकी जरूरत है। रोलिंग एक्शन। मुझे समझ में नहीं आया, इसमें बाबूजी का क्या स्वार्थ हो सकता है कि हम सबको एक एक करके घर से निकाला। साथ में अपनी पूरी जिंदगी अपने परिवार को छोड़ के ये स्वार्थ के लिए अपना परिवार बदल नहीं देता। कट ओके। देखना आजा कभी, अब इस मोहल्ले को अपने ही समझ। तो ये वो देखो, कोयल अपने प्लेटफॉर्म की छत पे टॉवेल सुखा रही है। कोयल बस सुपर, बस बस। आजा कभी, अब इस मोहल्ले को अपना ही समझ। वो देखो चुईया, कोयल प्लेटफॉर्म की छत पे टॉवेल सुखा रही है। कोयल नाइस माइंड ब्लोइंग। आजा कभी, अब इस मोहल्ले को अपना ही समझ। चुईया वो देखो, कोयल प्लेटफॉर्म पे टॉवेल सुखा रही है। कोयल अब इस मोहल्ले को अपना ही समझ। वो देखो चुके, कोयल प्लेटफॉर्म पे टॉवेल सुखा रही है। कोयल अरे कपी चुईया बस। बेटा, तुम्हें अभी और इसी वक्त ये फैसला करना होगा कि इस घर से कौन जाएगा।
माया या मैं? मयूरी के बाबूजी। मयूरी क्या बोल रहे हो तुम? पागल हो गई हो? क्वेश्चन मार्क। फैसला हो गया वो। नहीं बाबूजी, बाबूजी आप रुकिए। फुल स्टॉप। आप रुकिए। अरे मयूरी क्या कर रही हो? तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है। अरे वो हमारे बाबूजी हैं। तुम क्या कर रही हो मयूरी? अरे होश में हो? क्या कर रही हो? क्वेश्चन मार्क। मयूरी वही करेगी जो मयूरी की गच के लिए ठीक होगा। मयूरी वो हमारे बाबूजी हैं। तुम बाबूजी को घर से कैसे निकाल सकती हो? क्वेश्चन मार्क। तुम्हारा दिमाग खराब है क्या? अरे वो हमारे बाबूजी हैं। बाबूजी, बाबूजी आप कहीं नहीं जाएंगे। आप कहीं नहीं जाएंगे। बाबूजी कहीं नहीं जाएंगे। मयूरी होश में आओ। मयूरी होश में आओ। अरे क्या बोल रही हो? होश में आओ। सुना नहीं तुमने? मयूरी वही करेगी जो मयूरी की गच के लिए ठीक होगा। मयूरी अरे मेरी समझ में आ रहा है माया, तुमने जरूर मयूरी पे कोई जादू किया है, वरना मयूरी अपने बाबूजी को कभी सपने में भी घर से नहीं निकाल सकती। फुल स्टॉप। सपनों की दुनिया से बाहर आओ वो, और हकीकत का सामना करो। हकीकत तो ये है कि तुम्हारा स्वर्ग सा सुंदर घर अब टूट के चूर चूर हो चुका है। तुम्हारे भाई, भाभी, बाबूजी एक एक करके सारे जा चुके हैं। अब बचे सिर्फ तुम। डॉट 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 डॉट। मयूरी तुम्हें अपनी माया की असलियत दिखाई नहीं दे रही है? होल्ड ऑन गाइस, बेटा फ्रॉक ठीक करो, आगे करो फ्रॉक अपनी। मयूरी तुम्हें अपनी माया कंटिन्यू एक्शन। मयूरी तुम्हें अपनी माया की असलियत दिखाई नहीं दे रही है? एक और कंटिन्यू एक्शन। मयूरी तुम्हें अपनी माया की असलियत दिखाई नहीं दे रही है? ये सब कुछ माया का किया धरा है। मयूरी तुम चुप क्यों खड़ी हो? क्वेश्चन मार्क। मयूरी, जिस घर में हमारा परिवार नहीं, वहां हम रह के क्या करेंगे? चलो चलो मयूरी, चलो। कौन सा परिवार है? तो सही
अपनी गज को छोड़ के कहीं नहीं जाएगी। ये कैसी बात कर रही हो मयूरी? हम गज को अपने साथ लेकर जाएंगे। फुल स्टॉप। चल चल बेटा। बहुत भारी है। ये ऊपर गई, ये नीचे आई। चलो मयूरी, मयूरी चलो। पापा अब जाओ, मैं यहाँ माया आंटी के साथ रहूंगी। माया डॉक्टर, चलो। माया डॉक्टर। सर सीन के बारे में बताइए, क्या चल रहा है घर में आज? जी, जैसा कि अभी जो कहानी चल रही है चिड़ियाघर में कि एक बुरी आत्मा है जो मेरी बेटी गज के अंदर आ गई है। अजीब सा बिहेव कर रही है गज, क्योंकि उसके अंदर एक बुरी आत्मा है। तो सब लोग बहुत परेशान हैं। वो आत्मा षड्यंत्र कर रही है हमारा घर तोड़ने के लिए, चिड़ियाघर टूट जाए, हमारी जो परिवार की एकता है वो टूट जाए। तो वो आत्मा गज के ज़रिए एक एक करके सब घर वालों को घर से निकाल रही है, हमारा पूरा घर तोड़ रही है। पहले भैया को निकाला, भाभी को निकाला, कपी चूहिया को निकाला। अब ऐसी सिचुएशन हो गई कि बाबूजी भी घर छोड़कर जा रहे हैं। तो धीरे धीरे असलियत पता लगती है कि ये कौन करवा रहा है। एक बुरी आत्मा है जो ये सब कुछ करवा रही है। तो ये सिचुएशन चल रही है। घर में मतलब सबको विश्वास नहीं था कि गज के अंदर कोई आत्मा है, तो क्या रिएक्शन था सबका? सबको पता चलता है तब? देखिए, आप सोचिए किसी के अंदर अगर बुरी आत्मा आ जाए, किसी के अंदर कोई आत्मा बुरी भी छोड़िए, अगर हम बोलें कि कोई आदमी है या कोई लेडी है, कोई भी है, उसके अंदर आत्मा आ गई, तो अपने आप में बहुत भयानक होता है सुनने के लिए। और जब पता लगे कि वो आत्मा जो आई है वो बुरी हो, तो और ज़्यादा भयानक हो जाती है। और जब पता लगे कि वो बुरी आत्मा एक छोटी बच्ची के अंदर आई है, तो और ज़्यादा डरावनी सिचुएशन हो जाती है। वही हुआ, छोटी सी मासूम बच्ची है, उसके अंदर एक आत्मा आ गई जो कि पता नहीं उससे क्या क्या करवा रही है। तो एक बहुत ही माँ बाप के लिए क्या सिचुएशन होगी, जैसे कि मेरी बेटी है, तो एक बहुत ही डरावनी और बहुत ही दर्दनाक, एक बहुत ही मतलब माँ बाप को समझ नहीं आता वो क्या करें। तो ये सिचुएशन चल रही है। घर को एक करने के लिए आप क्या करेंगे, एकजुट होने के लिए? जी, हमारे जो संस्कार हैं वो ऐसे हैं कि चाहे कितनी भी प्रॉब्लम आ जाए, हम लोग सब मिलके एक होके अपने परिवार की एकता की जो शक्ति है उससे हर प्रॉब्लम को सॉल्व कर देते हैं। अभी मुझे पता लगा इस सीन में कि कुछ तो गड़बड़ है, गज के अंदर कुछ तो आत्मा है, जो बुरी आत्मा जो ये सब करवा रही है। अभी कुछ ना कुछ होगा और फिर से सब कुछ ठीक हो जाएगा। ऑडियंस के लिए क्या कहना चाहोगे? ऑडियंस के लिए यही कहना चाहूँगा कि एक होकर रहें, अपने परिवार को समझें, परिवार का महत्व समझें, एक होकर रहें। अगर 4 बर्तन होते हैं घर में तो आवाज़ तो आती है, लेकिन उसका ये मतलब ये नहीं है कि हम सब बर्तनों को हटा दें और एक ही बर्तन रखें। तो सब लोग साथ में रहें। छोटे मोटे अगर मनमुटाव होते हैं तो उसको भूल कर सब लोग साथ में रहें, ताकि जब भी परिवार पे कोई मुश्किल आए तो सब लोग साथ मिल के उसका सामना कर सकें। हैप्पी फैमिली। थैंक यू। जो मेरे ताऊजी हैं वो मेरे लिए एक बॉक्स लेके आए थे, उसमें से बटरफ्लाई निकला और वो बटरफ्लाई मेरे अंदर चला गया। तो वो बटरफ्लाई में आत्मा थी, तो उस बटरफ्लाई को मैंने खाया तो मेरे में आत्मा आ गई। तो अब मेरे में आत्मा आई हुई है, इसलिए मैं उटपटांग चीज़ें कर रही हूँ। घर से सब लोग जा रहे हैं, क्या हो रहा है? मेरे पास गए थे और उनको ब्लू वाटर दिया था, जो कि गोटक अंकल को पिलाना था, मेरे ताऊजी को।